कटर मशीन रिपेयरिंग जाम प्रॉब्लम सॉल्यूशन। ये देखोगा इस कटर मशीन बिल्कुल से ही जाम होकर चल नहीं रही है। तो सबसे पहले मैं स्क्रू ड्राइवर लेकर पहले वाले होल्डर को खोल करके मैं कार्बन को बाहर निकाल लेता हूँ। फिर सेकंड वाले होल्डर के ढक्कन को खोल करके कार्बन को बाहर निकालूंगा। और अब हम बॉडी के तीनों स्क्रू ड्राइवर की सहायता से खोल लेंगे। खोल लेने के बाद हम जैसे ही हेड को और बॉडी हाउस से आर्मेचर को बाहर निकालते हैं तो ये देखो गाइस, सबसे पहले मैं ब्लेड घुमा करके देखता हूँ। ये देखो बिल्कुल से ही जाम हो रखी है। और अब हम इसका आर्मेचर के बेरिंग देखेंगे तो ये देखो गाइस बिल्कुल चल रहा है। पार्ट 2 के लिए मुझे कमेंट करिए कि कैसे मैंने इसको रिपेयर किया।